وفرقان حميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. سبحان الله. صدق الله ورسوله. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. سبحان الله. صدق الله ورسوله. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذكر علي عبادة. رواه الدارمي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي. هك يا نبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। आका तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। तू है आईने नूर तेरा सब तराना नूर। सुभान अल्लाह। चांद छुप जाता जिधर उंगली उठाते महद में। चांद छुप जाता जिधर उंगली उठाते महद में। क्या ही चलता था इशारों पर खिलौना नूर का। तेरी नस्ले पाली में है बच्चा बच्चा नूर का। तो बारे नूर तेरा सब कराना नूर। माज सामने कराम रब्बे जुल जलाल जल जलालहु के खुसूसी फजल एहसान से आप और हम लोग जमा हैं। महफिल पाक निहान हुजूर नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम का जिक्र खैर और इस महीने की मुनासबत से मौलाए कायनात हजरत अली शरीफ खुदा करम अल्लाह वजहुल करीम और ख्वाजगान ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमीरी अल हुसैनी रदियल्लाहु अन्हु की मुतालिक बातें अर्ज करेंगे। लेकिन कबल इसके कि जिक्र पाक शुरू किया जाए, तमहीद के हवाले से इस बात को जानना जरूरी है कि हमारे पास इस्लामी अकायद में तीन बुनियादी अकायद हैं जिसको कुरान ने बारहा जिक्र फरमाया है। सबसे अव्वल अकीदा इस्लाम के अंदर वो अकीदा तौहीद है। सुभान अल्लाह। ये भी इस्लाम का हिस्सा है और मुकाबले में अकीदे शिर्क है। उस पे कुरान और हदीस ने रद्द किया हुआ है। अकीदे तौहीद के बाद इस्लाम में अकीदे रिसालत और तीसरा अकीदा अकीदे विलायत।
اب مسئلہ یہ بنا ہوا ہے کہ حقیقت میں تو اگر ہم کتب کا مطالعہ کریں تو عقید توحید یہ رد ہے شرک کے لیے، کہ جہاں پہ عقید توحید ہو تو وہاں پہ شرک پہ رد ہو. لیکن اب بدقسمتی یہ ہو گئی ہے کہ ہمارے اسکالروں کا انداز بیان یہ ہو گیا ہے کہ عقید توحید کے ضمن میں عقید رسالت پہ رد کرتے ہیں. عقید توحید کے ضمن میں عقید ولایت پہ رد کرتے ہیں، حالانکہ عقید توحید یہ عقید رسالت کے مقابل نہیں ہے. عقید توحید یہ عقید ولایت کے مقابل نہیں ہے، یہ عقید شرک کے مقابل ہے. عقید توحید یہ ذات باری تعالی اوصاف باری تعالی کے متعلق وحدانیت کا عقیدہ ہے، اور اس کے مقابلے میں نے عرض کر دی شرک ہے. عقید ولایت یہ اسلام کا حصہ ہے، عقید رسالت اسلام کا حصہ ہے. اس لیے آپ قرآن میں بارہا دیکھتے ہیں جب بھی عقید توحید کا ذکر ہوتا ہے، جیسے جو آیت کریمہ میں نے قرآن مجید سے پڑھ لی ہے، انما ولیکم اللہ. اب اس ڈیٹیل میں اگر ہم نہ جائیں کہ بھائی ولی کا کیا معنی ہے، تفاسیر نے ولی کا کیا معنی کیا ہے، اگر ہم سرسری طور پر اس آیت کا ترجمہ کریں، انما ولیکم اللہ، تو قرآن کہہ رہے تمہارا ولی اللہ ہے، سبحان اللہ، ورسولہ اور اس کا رسول بھی تمہارا ولی ہے، سبحان اللہ. والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون، اور وہ لوگ جو ہمیشگی کے ساتھ نماز ادا کرتے ہیں، ہمیشگی کے ساتھ زکات ادا کرتے ہیں، اللہ کے سامنے رکوع میں رہتے ہیں، سجود میں رہتے ہیں، یعنی گویا کہ اللہ کے نیک بندگان، سبحان اللہ، ان کے متعلق بھی قرآن نے فرمایا وہ بھی تمہارے ولی. تو انما ولیکم اللہ میں ہمیں عقید توحید مل رہا ہے، ورسولہ میں ساتھ اللہ پاک عقید رسالت دے رہا ہے. والذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون میں عقید ولایت دے رہا ہے. تینوں عقائد کو اللہ پاک نے اس آیت میں جمع فرمایا ہے. مقابلے میں کیا ہے؟ مقابلے میں شرک. شرک ان تینوں عقائد کے مقابلے میں ہے. یہ قرآن و حدیث میں میں چیلنج سے کہنا چاہتا ہوں، 30 سپاروں قرآن میں، بخاری شریف میں، مسلم شریف میں، ترمذی شریف میں، صحاح ستہ میں، ہمارے کتب حدیث میں، کہیں پہ بھی ایسا موجود نہیں ہے کہ محدثین نے، مفسرین کرام نے عقید توحید میں اولیاء پہ رد کیا ہو، انبیاء اور رسل پہ رد کیا ہو. یہ تو اب یہ طریقہ ہمارے سامنے آ گیا ہے، جب بھی توحید کا ذکر ہوگا کوئی بھی وصف اللہ کا ذکر کرے، بھئی اللہ مددگار ہے، تو اس کے ضمن میں سیدھا رد کیا جائے گا. بھئی دیکھو، بعض لوگ نبی کو بھی مددگار کہتے ہیں، ڈائریکٹ ان پہ رد ہو جاتا ہے. بعض لوگ فلانے ولی کو بھی مددگار کہتے ہیں، دیکھو اس پہ بھی رد آ گیا ہے. دیکھیں قرآن مجید فرقان حمید کا اپنا ایک انداز ہے. ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے، میں اکثر اپنے دروس میں اور خصوصاً درس قرآن میں میں اکثر کہتا رہتا ہوں، ہماری سب سے بڑی کمزوری ہے کہ ہم عجمی لوگ، اور قرآن مجید اور احادیث سے طیبہ عربی میں ہے. یہ بہت بڑی مسافت ہے ہماری اور قرآن کے درمیان،
बहुत बड़ी मुसाफत है, बहुत बड़ी दूरी है। हमारे यहाँ क्या है, अगर एक शख्स अरबी से उर्दू तक तर्जमा जान ले वो ये समझ जाता है शायद मैं कुरान सीख गया। हालांकि अरबी जुबान में बहुत वसात है, बहुत वसी जुबान है, बहुत वसात इसके अंदर अल्लाह पाक ने जुबान के अंदर रखी हुई है। तो ये जो बुनियादी चीज है अकीदे तौहीद के हवाले से, अगर कुरान अकीदे रिसालत पे, अकीदे तौहीद के मुकाबले में अगर कुरान अकीदे रिसालत पे रद्द करता तो अल्लाह पाक के सरी औसाफ कुरान में मौजूद है। मिन जुमला उनमें से मैं एक आयत करीमा पढ़ता हूँ ताकि ये मजमून आपके जहन में मजीद समा सकूं। बारहा कुरान में अल्लाह पाक फरमाता है युहयिल्लाहुल मौता, सुभानअल्लाह, अल्लाह मुर्दों को जिंदा फरमाता है, ये तौहीद है, सुभान। और दूसरी जगह पे ईसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, तो अल्लाह के नबी और रसूल ईसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं वअना उहयिल मौता, सुभानअल्लाह, मैं मुर्दों को जिंदा करता हूँ, सुभानअल्लाह। अब अगर अरबी ग्रामर से कोई वाकिफुल हाल शख्सियत हो वो ये जानता है कि युही और उही में अरबी जुबान के हवाले से कोई फर्क नहीं है। उही जिस बाप का सीगा है, जिस बाप का लफज है, उही भी उसी बाप का लफज है, युही भी इहया से है, अहया युही इहया अन जिंदा करना, और उही भी इहया से है जिंदा के मान जिंदा करने के मान में कोई फर्क नहीं है। लेकिन क्योंकि अल्लाह के लिए गायब सीगा इस्तेमाल हुआ युहयिल्लाह, अल्लाह जिंदा फरमाता है, ईसा अलैहि सलाम ने अपने लिए मुतकल्लिम का सीगा बयान फरमाया अना उहयिल मौता, सुभानअल्लाह। फर्क क्या है, ईसा अलैहि सलाम के मुताल्लिक ये अकीदा रखना कि वो भी मुर्दा को जिंदा करते हैं, अल्लाह ने ये ताकत दी है, ये अकीदे रिसालत है, सुभानअल्लाह। और ये अकीदे रिसालत यहाँ पे रुका नहीं है, ये फिर यही रिसालत वाला यही अकीदा फिर इनके तवस्सुल से औलिया को भी मिला है, सुभानअल्लाह। तो कुरान फरमा रहा है वाना उहयिल मौता, मैं मुर्दों को जिंदा करता हूँ, लेकिन फर्क है, फर्क ये है युहयिल्लाहुल मौता में कहीं पे भी वहां पे इज़्म का तस्करा नहीं है, अल्लाह के औसाफ में आता नहीं है, जाती औसाफ है, जाती औसाफ है अल्लाह की। और हजरत ईसा अलैहि सलाम जब ऐलान फरमाते आप फरमाते अना उहयिल मौता बिइज़्निल्लाह, मैं मुर्दों को जिंदा करता हूँ अल्लाह के इज़्ज़त से, अल्लाह की ताकत से। और इस आयत पे आप जिस तफसीर को भी उठा कर देख लें, अरबी की जो सी तफसीर आप उठा कर देख लें, हमारे जलालैन शरीफ एक तफसीर है, हमारे यहाँ मदारिस में पढ़ाई जाती है, हर मदरसे में पढ़ाई जाती है, जलालैन शरीफ मुख्तसर तफसीर है। जलालैन शरीफ ने भी इस आयत करीमा के नीचे लिखा है वहां मौता के नीचे, ईसा अलैहि सलाम ने ऐसे मुर्दा भी जिंदे किए हैं जिनका बाद में रिश्ता हुआ है और उनसे बच्चे पैदा हुए हैं, कोई ऐसी जिंदगी भी नहीं दी है कि बस आनन फानन जिंदा के और फिर कब्र में चला गया, नहीं, साल हा साल वो दुनिया में रहे हैं, सुभान अल्लाह, उनके बच्चे पैदा हुए हैं बाद में, सुभान अल्लाह। अब ये सिफत है ईसा अलैहि सलाम के पास, लेकिन कोई शख्स आज तक ये नहीं कह रहा कि भाई युहयिल्लाहुल मौता अल्लाह के लिए भी अकीदा रखूंगा, अल्लाह भी मुर्दों को जिंदा करता है, ईसा अलैहिस्सलाम भी मुर्दों को जिंदा करता है, ये तो एक ही वसब है, तो फिर शिरकत आ गई है, कोई शिरकत नहीं है। ये याद रख लें, शिरक जो है शिरक ये अल्लाह के साथ शरीक होने का नाम है। और शिरकत किस चीज में, पहले तो अल्लाह के औसाफ के बंदे को इलम होना, जब तक अल्लाह के जात और औसाफ के मुताल्लिक इल्म न हो शिर्क को बंदा पहचान ही नहीं सकता। हमारे दाखिले निसाब अभी एम ए अरबी में और एम ए इस्लामियत में आप देख सकते हैं, मैं बारहा उन गाइड्स का और उन किताबों का मुताला करता हूँ क्योंकि मैं खुद एम ए अरबी एम ए इस्लामियत हूँ,
वहां पे मैं देखता हूँ शिर्क को इजमाली तरीके से जिक्र किया जाता है, भाई अल्लाह के साथ शरीक न बनाओ किस चीज में, पहले तो अल्लाह के जात और औसाफ को तो बयान करो, फिर शिर्क की तो बात भी मुझे समझ आएगी ना। अल्लाह के साथ जात में किसी को शरीक न करो ये लिखा होता है, अल्लाह के साथ सिफात में किसी को शरीक न करो सही है। अब जात तो बंदों की भी है ना, मेरी भी एक जात है ना और अल्लाह की भी जात है, पहले तो जाते बारी ताला का बयान हो ताकि मुझे तो शिर्क की में भी समझ आ जाए। और ये लिखा होता है अल्लाह की सिफात में किसी को शरीक न करो, फिर अल्लाह की सिफात क्या है पहले तो वो समझाओ, फिर मुझे शिरकत की समझ आएगी कि भाई मैं शरीक कर रहा हूं कि नहीं कर रहा हूं। महज सिफात और जात के शिरकत करने से ये मसला हल नहीं होता, ये याद रखिए। बुनियादी अकीदा आपको दे रहा हूं जिससे हमारे बहुत से मसाइल हल होते हैं। अल्लाह के जात के मुतालिक हमारे इस्लामी अकीदा है, ये हमारे शरहुल अकायद एक अकीदे की किताब है, हमारे दरस निजामी निसाब में पढ़ाई जाती है, अल्लामा तफ्तजानी इमाम तफ्तजानी रहमतुल्लाह तआला की लिखी हुई किताब है। उसमें आप जब सिफात बारी ताला और जात बारी ताला पे पहुंचते हैं तो सबसे पहले वो जात बारी ताला के मुतालिक ये अकीदा देते हैं कि भाई जात बारी ताला कदीम जात है। मैंने तो मुझे इल्म होना कि जाते बारी ताला के मुतालिक में क्या अकीदा रखूंगा तो फिर मैं शिर्क से बचा रहूंगा, जब मुझे जाते बारी ताला के मुतालिक इल्म ही ना हो तो फिर शिर्क से मैं कैसे बचूंगा। जाते बारी ताला के मुतालिक हमारा ये अकीदा है कि जाते बारी ताला कदीम है। कदीम का क्या माना, शरहुल अकायद खुद उसकी तफसीर फरमाते हैं, ला इब्तिदा अल वजूद ही, जिस जात के वजूद की इब्तिदा ना हो उस जात को कदीम जात कहा जाता है। जिस जात की इब्तिदा ना हो, ला इब्तिदा अल वजूद ही, जिस जात के वजूद की इब्तिदा ना हो वो जात कदीम है और जात के हवाले से अल्लाह वहदहू ला शरीक है, अल्लाह के अलावा कोई जात कदीम नहीं है, ये हमारा अकीदा है। अब अगर किसी पे बंदा को ये अकीदा रखे, नबी पे हो या वली पे हो, और उसकी जात को भी कदीम जाने कि वो भी अल्हायाज़ु बिल्लाह कदीम है, उसकी जात की इब्तिदा नहीं है, वो बंदा मुशरिक फिर जात हो जाता है, वो जाती बारी ताला में शिर्क कर रहा है, वो शिर्क फिर जात कर रहा है। लेकिन हमारा ये अकीदा नहीं है, हमारा ये अकीदा है अल्लाह की जात कदीम जात है। इसके मुकाबले में जात जो कदीम के मुकाबले में है उसको हादिस जात कहा जाता है, और हादिस जात हम किसको कहते हैं, जिसके वजूद की इब्तिदा हो, जिसके वजूद की इब्तिदा हो, मौजूदगी की इब्तिदा हो, वो जात जो है हादिस जात है। तो ये याद रख ले अल्लाह के जात के मुतालिक हमारा ये अकीदा है कि वो कदीम जात है। अब इसके बाद एक जरूरी बात ये भी आपके गोश गुजार करूं, अब हमारे अकायद की किताबों ने ये फैसला किया हुआ है, ये भी शरहुल अकायद से मैं अर्ज कर रहा हूं, इल्मी बात है लेकिन समझाना इसलिए जरूरी है कि आजकल शिर्क का फतवा आम हो गया है, हर कलमे पे शिर्क का फतवा लग रहा है, हर मामूली बात पे बंदे को मुशरिक कहा जा रहा है, और ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। हमारे आम दरसों में, दरसे कुरान में, आम मसाजिद में जो रूटीन में जो तराजिम किए जाते हैं, जो हर इशा की नमाज के बाद, हर फजर की नमाज के बाद, हमारे महलों में हर दूसरी आयत में शिर्क का फतवा दिया जाता है। तो हमारी हम इस कोशिश में कि भाई सही है मुशरिक तब कहा जाए बंदे को कि पहले आपको शिर्क की खुद समझ हो, आप शिर्क खुद समझते हो फिर दूसरे पे आप शिर्क का फतवा लगा रहे। शिर्क फिर जात मैंने बता दिया, अल्लाह की जात कदीम जात है, उसके वजूद की इब्तिदा नहीं है, और अल्लाह के अलावा जितने भी मखलूकात हैं वो हादिस जात है, उनके वजूद की इब्तिदा है। सुभान अल्लाह। अब कुरान के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह से लेकर वन्नास तक की मसला हल करा रहा हूं। कानून क्या है हमारे शरा कायद की, वो एक जगह लिखते हैं वला इस्तिहालता,
في قدم الممكن اذا كان قائما بذات القديم. शरा कैद ने ये कानून भी लिखा हुआ है कि जब जात कदीम हो, क्या हो? जात कदीम हो, जिस जात के पैदा ना हो वो जात कदीम है। जब जात कदीम हो तो उनके साथ जिन सिफात का ताल्लुक आए वो सिफात भी कदीम होते हैं। जिस कदीम जात के साथ औसाफ का ताल्लुक आए तो उस ताल्लुक की वजह से वो औसाफ भी कदीम हो जाते हैं। गोया के अल्लाह की जात कदीम है, उसके सिफात भी कदीम है। अब अल्लाह की सिफात क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह से लेकर अल्लाह महमूद है। अल्हम्दुलिल्लाह में अल्लाह पाक ये दर्ज दे रहे हैं, अल्लाह महमूद है, हम उनके हामिदीन हैं। अब महमूद अल्लाह है, महमूद उनके बंदों में भी महमूद है, उनकी भी तारीफें की जाती हैं, मेरी भी तारीफें की जाती हैं, एक उस्ताद की भी तारीफ की जाती है। जिसकी तारीफ की जाए उस जात को महमूद जात कहा जाता है। अब अल्हम्दुलिल्लाह में इय्याके नस्तईन तक नहीं जाना कि मददगार सिर्फ अल्लाह है, वो तो बात की बात है। हम कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह में ये मसला हल कर ले, अल्हम्दुलिल्लाह हम ये दर्द दे रहे, तमाम तारीफें अल्लाह के साथ खास है। क्या माना? महमूद सिर्फ एक ही जात है। तो इसका मतलब ये, जिसने किसी और की तारीफ की और को महमूद बनाया तो मुशरिक हो जाता है। किसी और की तारीफ हमने नहीं कर, अल्हम्दुलिल्लाह तमाम तारीफ अल्लाह के साथ खास है। नहीं भाई, अल्लाह महमूद है, वो महमूद कदीम है। जात कदीम है, सिफात भी कदीम है, और मखलूक जात भी हादिस है और कानून है। जब जात हादिस हो तो उनके साथ जब सिफात का ताल्लुक है तो सिफात भी हादिस हो जाती है। सुभानअल्लाह। ये अल्हम्दुलिल्लाह से लेकर वन्नास तक कुरान का हल दे रहा हूँ। इय्याके नस्तईन भी यही मसला है। लोग कहते हैं कि अल्लाह मददगार है, हम कहते हैं सही है, अल्लाह जैसे मददगार है। अगर अल्लाह की तरह मददगार किसी मखलूक पे कोई अकीदा रखे वो मुशरिक हो जाता है। लेकिन पहले तो आपको अल्लाह के मददगार होने के मुतालिक तो इलम हो। आप जानते हैं अल्लाह कैसा मददगार है? अल्लाह मददगार है, वो कदीम मददगार है, उसके मदद की ताकत की इब्तिदा नहीं है, जाती ताकत है। और रसूलुल्लाह मददगार हैं अल्लाह की अता से। सुभान अल्लाह। अली पाक मददगार हैं अल्लाह की अता से। सुभान अल्लाह। हुजूर गौसे पाक मददगार हैं अल्लाह की अता से। सुभान अल्लाह। जैसे जैसे फर्क मेरे कुरान की उस आयत में बताया, युहयिल्लाहुल मौता, उधर भी है अल्लाह मुर्दों को जिंदा करता है। ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया वा अना उहयिल मौता, मैं मुर्दों को जिंदा करता हूँ। किस आलिम को समझ नहीं? वे कहते हैं उधर बिस्मिल्लाह नहीं, अल्लाह किसी की इज़्ज़त का मोहताज नहीं है, क्योंकि वो कदीम जात है, उनकी सिफात कदीम है, उनकी सिफात जाती है, किसी ने अल्लाह को ताकतें दी नहीं है। और मखलूक के पास जितनी भी ताकतें हैं अल्लाह की अता करदा। सुभान अल्लाह। अब अल्लाह की अता करदा ताकतों को मान कर बंदा मुशरिक नहीं होता, ये इस्लाम का अकीदा है। रसूलुल्लाह पे जो हम अकीदा रख रहे हैं अल्लाह की अता से, अल्लाह की इज़्ज़त से, और जो हादिस अकीदा हम रख रहे हैं, हादिस का यही मान है कि उनके ताकतों की इब्तिदा है, और ये अकीदा सहाबे कराम का रहा है। ये अकीदा सहाबे कराम का रहा है। सहाबे कराम ने इसी अकीदे के तहत हुजूर अलैहिस्सलाम को पुकारा भी है, हुजूर अलैहिस्सलाम से मदद भी तलब की। बुखारी शरीफ की रिवायत है, सहाबा से बढ़कर कोई तो तौहीद वाले लोग नहीं आ सकते। लेकिन बुखारी शरीफ की हदीस है, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु हुजूर अलैहिस्सलाम के पास तशरीफ लाए, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अक्सर आपकी हदीसे मैं भूल जाता हूँ। तो हुजूर अलैहिस्सलाम के पास आए, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हाफिज के हवाले से शिकायत कर रहा हूँ। हुजूर अलैहिस्सलाम ने ऐसे नहीं फरमाया, अबू हुरैरा तेरे पास तो तौहीद है, तू तो रब जल्ल जलालहू को जानता है, रब से तू मांग, मेरे से मांगने से तेरे अकीदे तौहीद में फर्क आ जाएगा। नहीं, बुखारी शरीफ की रिवायत है, हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ अबू हुरैरा फबसुत रिदाअक, ऐ अबू हुरैरा अपने चादर को फैला। सुभान अबू हुरैरा ने चादर को फैलाया। हुजूर अलैहिस्सलाम हदीस शरीफ के अल्फाज हैं, इसी तरह अपने हाथ मुबारक चुल्लू भर के उसी चादर में। सुभान अल्लाह। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अबू हुरैरा
इसको अपने सीने से लगा। ये बड़ी अजीब हदीस है, इस हदीस को बंदा देखते तो अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु के ज़हन में ये सवाल नहीं आ रहा था, या रसूलल्लाह चादर में तो कोई चीज नजर नहीं आ रही, कोई जो चादर मैंने फैलाई हुई है वही चादर है। लेकिन नहीं, अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु का अकीदा था कि हुजूर अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी और रसूल है, वो अबस काम से पाक है, नबी आपस काम नहीं करते, ये जो चुल्लू बरे हैं जरूर इसमें कोई ताकत है। अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु ने उसको अपने सीने से लगाया, फरमाया फम्मा तो मैंने उसको सीने से लगाया। ये हदीस शरीफ बुखारी के अल्फाज है, फरमाया फम्मा नसीतु शैअन बादु, इसके बाद पूरी जिंदगी में मैं कोई चीज नहीं भूला। ऐसे अता कर दी हुजूर अलैहिस्सलाम ने, ऐसा हाफिज़ अता फरमाया, ऐसी कुव्वत अता फरमा दी, हुजूर अलैहिस्सलाम के सहाबी फरमाते पूरी जिंदगी में एक बात भी नहीं भूला। देखो हुजूर अलैहिस्सलाम के दर से अता है तो ये सहाबी का अकीदा नहीं कि भाई हुजूर अलैहिस्सलाम से मांग रहा हूँ, उनको मददगार कह रहा हूँ, मदद और किस चीज को कहा जाता है। और ये आप अजीब बात है, मारूजी हालात में आप देखें, बगैर एक दूसरे के मदद के हम इस जहान में रह सकते हैं? यार ये मदद की तकसीम इन्होंने अपनी तरफ से निकाल लिए, बास मदद हुजूर अलैहिस्सलाम से मांगना शिर्क है, लेकिन हमारे एक दूसरे से मांगना कोई शिर्क नहीं, ये हमारे रूटीन का हिस्सा है, हम इजाजत एक दूसरे से मांगे, ये कोई शिर्क नहीं है। ये कौन सा अकीदा है? अकीदे तौहीद जो है ये अकीदे शिर्क के मुकाबले में है। और अकीदे शिर्क ये है कि बुतों के पास जाना, अल्लाह के दोस्तों के पास जाना, उनसे मांगना, उनका अता करना, अल्लाह का अता करना, ये बुनियादी फर्क है। बुत दुश्मन है, उनके पास हम नहीं जा सकते, लेकिन अल्लाह के दोस्तों के पास जाना कुरान का अकीदा है। और इस चीज से आप अंदाजा लगाएं, इस आयत करीमा से, ये भी मैंने खुतबा में ये आयत पढ़ी, कुरान पाक फरमा रहा है अल अखिल्लाउ यौम इज़िन बादुहुम लिबादिन अदु, अल अखिल्ला जमा है खलील की, अल अखिल्ला जमा है खलील की, खलील अरबी जुबान में दोस्त को कहा जाता है, अल अखिल्लाउ यौम इज़िन सारे के सारे दोस्त कयामत के दिन, यौम इज़िन बादुहुम लिबादिन अदु, एक दूसरे के दुश्मन बन जाएंगे, कोई दोस्ती काम नहीं आएगी। लेकिन कुरान के अंदाज को देखे, फरमाया इल्लल मुत्तकीन, ये अल्लाह के दोस्तों के साथ जो दोस्ती है ये कयामत के दिन भी काम आएगी, इस जहान में तो आएगी, कयामत के दिन भी काम आएगी, जहां पे सारे दोस्त दुश्मन बन जाएंगे। कुरान फरमा रहे इल्लल मुत्तकीन, जो मुत्तकीन के साथ याराना है, जो अल्लाह के दोस्तों के साथ याराना है, वो याराना कयामत के दिन भी काम आए। सुभान अल्लाह। अल्लाह के दोस्त जो हैं उनके मुतालिक अकीदे का तस्करा करना ये अकीदे शिर्क नहीं है, ये अकीदे विलायत है। सुभान अल्लाह। और कुरान के अंदाज को देखिए, दूसरी जगह पे कुरान फरमा रहे फइन अल्लाह हुवा मौला। अब मौला का तर्जमा आप लुगत में देख लें, मौला का माना सारो नासिर मददगार लिखा है, फइन अल्लाह हुवा मौलाहु व जिब्रील, अल्लाह भी मौला है, जिब्रील भी मौला है, फइन अल्लाह हुवा मौलाहु व जिब्रील व सालिहुल मुमिनीन, मोमिनीन में जो नो नेक लोग हैं वो भी मौला और मददगार हैं। ये मददगारी का अकीदा, लेकिन फर्क मैंने बता दिया अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम जिस आयत पे भी पहुंचते हैं, फइन अल्लाह हुवा मौलाहु में मैं जो अल्लाह पे मौला का अकीदा रख रहा हूँ वो जिब्रील की तरह नहीं, वो नेक बंदे की तरह नहीं, वो हुजूर गौसे पाक की तरह नहीं, वो मौला अली मुश्किल कुशा की तरह नहीं, वो अलग अकीदा है, वो कदीम का अकीदा है। फइन अल्लाह हुवा मौलाहु, वो मौला है, कदीम मौला है, उसकी मौलाइयत की कोई इब्तिदा नहीं है, वो मौलाइयत ज़ाती मौलाइयत है। और जो जिब्रील मौला है, जो अली मौला है, जो हुजूर गौसे पाक मौला है, वो मौला होने का अकीदा यही है कि अल्लाह के अता से मौला है। कितना एक आम अकीदा है और साफ अकीदा है, शिर्क नहीं है। हाँ, अगर कोई किसी को जात के हवाले से कदीम जानता है कि भाई इसकी जात कदीम है, औसाफ को कदीम जानता है, जाती अकीदा रखता है,
ये उनकी जाती ताकतें हैं, वो मुशरिक हो जाता है। शिर्क तो बिल्कुल साफ है, शिर्क शराकत का नाम है। हम ना अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की जात में किसी को शरीक कर रहे हैं, हिस्सादार बना रहे हैं, और न सिफात में हिस्सादार बना रहे हैं। अल्लाह वहदहू ला शरीक है, और ये बुनियादी अकीदा है। अल्लाह के दोस्त अल्लाह की दोस्ती की वजह से उन्हें करामात मिलते हैं, और करामात के मुताबिक आप सब लोग जानते हैं करामात यही ताकतें होती है, यही एहजाजात है अल्लाह की तरफ से। जैसे दुनिया में एक रूटीन है, इज्जतें दी जाती हैं, एक काबिल शख्स को इज्जतें दी जाती हैं, ये अल्लाह का भी कानून है। जब कोई सही मानों में अल्लाह की बंदगी कर लेता है तो उन्हें करामत से नवाजा जाता है। अंबिया को मुजजात से, औलिया को करामतों से नवाजा जाता है। यही बुनियादी अकीदा है। ये मेरे सामने किताब है, ये सैयद अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी की लिखी हुई है। आप सैयद भी गुजरे हैं, मुहद्दिस भी गुजरे हैं, और ये हजरत कब गुजरे हैं? 1052 हिजरी में, तकरीबन 500 साल होने को है। और फारसी में लिखी हुई किताब है। 500 साल पुराना अकीदा पेश कर रहा हूँ, और मुहद्दिस की जुबान से, आम भी नहीं, और मुहद्दिस भी आम मुहद्दिस नहीं, मुहद्दिस अल इत्लाक है। हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह हिताई से भी एक सदी पहले गुजरे हैं। बरसगीर पाक को इनमें सबसे पहले हदीस का दर्स देने वाले अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी, आप अपनी किताब में औलिया कराम के लिए मुस्तकिल बाब बांध रहे हैं। पहले बाब इससे पहले हुजूर गौसे पाक के लिए, और इस दूसरे बाब में तबके अव्वल दर जिक्र ख्वाजे बुजुर्ग मुईनुल हक वल मिल्लत वद्दीन हसन अल हुसैनी संजरी। सुभान अल्लाह। ये मुईनुद्दीन चश्ती अजमेरी ख्वाजे ख्वाजागान, इनके मुतालिक मुस्तकिल बाब बांध रहे हैं, उनके मनाकिब जिक्र करे, मुहद्दिस जिक्र कर रहा है, आम बंदा भी नहीं है। और ये वो मुहद्दिस हैं, पूछ ले किसी से आलिम से, ये वो मुहद्दिस हैं जिसने हमारे हदीस की किताब मिश्कात शरीफ से अरबी जुबान में भी और फारसी जुबान दोनों में इनके शुरुआत मौजूद है। सुभान अल्लाह। उलमा जब आम तौर पर मिश्कात शरीफ के हदीस शरीफ को हल करते हैं तो रात को शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी के अरबी और फारसी शुरुआत देखते हैं। सुभान अल्लाह। कितने अजीम शख्सियत है, लेकिन अल्लाह के दोस्त अल्लाह के दोस्त होते हैं। ये मुहद्दिस किस अंदाज से बयान फरमा रहे, सुने। आपने फरमाया कि दर पेशानी हजरत ख्वाजा इन नकश बाद अज मौत नविश्ता पैदा आमद के हबीबुल्लाह माता फी हुब्बिल्लाह। आप फरमाते जब ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रदी अल्लाह अन्हु जब दुनिया से पर्दा फरमा गए, तो पर्दा फरमाने के बाद आपके पेशानी पे ये जुमला अल्लाह पाक की तरफ से अल्लाह ने लिख दिया, हबीबुल्लाह माता फी हुब्बिल्लाह। आपके पेशानी में अल्लाह पाक ने लिख दिया, अल्लाह का दोस्त अल्लाह की दोस्ती में दुनिया से इंतकाल कर गए। सुभान अल्लाह। हबीबुल्लाह, सारे लोगों ने इस जुमले को ख्वाजे ख्वाजगान की पेशानी में देखा। शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी ने उसी करामत को जिक्र फरमाया सनद के तौर पे। बास लोग यही कहते हैं जब हम किसी बुजुर्गान दीन के कब्र पे जाते हैं, यार कितने अजीब जाहिल लोग हैं, और काफी संजीदा लोग तालीम याफ्ता लोग भी इन चीजों के पीछे चले जाते हैं, यार हमें तो पता नहीं है इसका खात्मा कैसे हुआ होगा। अल्लाह, हम तो इनके खात्मे को नहीं जानते। संजीदा संजीदा एजुकेटेड लोग भी ये बातें करते हैं, भाई कैसे पता नहीं है। जब एक शख्स ने पूरी जिंदगी अल्लाह की दोस्ती में गुजारी, उनकी इबादत मशहूर है, उनकी जिंदगी मशहूर है, फिर तो यही एक तरीका कुरान ने बताया है कि जब अल्लाह का दोस्त दोस्ती में चला जाता है वो फिर खत्म नहीं होता, वो कब्र में जाकर भी जिंदा होता। सुभान अल्लाह। ये कुरान का, और ये आप लोगों को मैं अज़राए तहकीक कर कह रहा हूं। मौत जो है ना, मैंने पहले ये आप लोगों के सामने खुतबे में ये चीज अर्ज कर दी, सबसे बड़ा मसला हमारा जो है वो आजमी का, हम आजमी है। हमारे सामने जब मौत का जिक्र होता है, आप लोग अरबी नहीं जानते, किताब को उठा कर देख लिया, एक आलिम से उसको पढ़वाएं, मौत अरबी जुबान में खत्म होने का नाम नहीं,
हम कहते हैं ना मौत, फलाना बंदा मर गया, तो मर गया मौत हमारे जेब में खत्म हो गया। नहीं, मौत अरबी लोग आते उठा कर देख ले, अल मौत लैस बिअदम महज़, मौत खत्म होने का नाम नहीं, मौत मर मिटने का नाम नहीं, मौत एक घर से दूसरे घर की तरफ इंतकाल का नाम है, इंतकाल का नाम है। इसलिए तो ये सारे अकायद जो हमारे मिट रहे हैं भाई, सदकात का कोई फायदा नहीं है, खैरात का कोई फायदा नहीं है, दुआ का कोई फायदा नहीं, भाई क्यों उन लोगों का ये नजरिया बन गया भाई, किसके लिए कर रहे हैं, वो तो खत्म हो गया भाई। जब खत्म हो गया हमें तो ये समझ नहीं आती ये कैसे उलमा हैं, ये कैसे इलम दोस्त हैं। जब बंदा मौत के साथ खत्म हो गया है तो ये सवाल और जवाब का सिलसिला जो है ये किसके साथ हो रहा है, सुभान अल्लाह, बंदा खत्म हो गया है। ये जो हदीस शरीफ में के मर्द मोमिन के लिए खबर जन्नत के बागीचों में से एक बागीचा है, सुभान अल्लाह, और दूसरे फरीक के लिए जहन्नम के घड़ों में से एक घड़ा है। फिर जब बंदा है ही नहीं तो बागीचे का क्या मतलब, जहन्नम के घड़े का क्या मतलब, फिर जो अजाब कब्र का इतना बड़ा मसला है, बंदा जब खत्म हो गया अजाब कब्र क्या है, और तनईम कब्र का जो मसला है, जो कब्र में नेमतें हैं, और सही हदीस से बास चीजें साबित है। हम तो हैरान होते हैं ये उलमा कैसे लोगों को धोखा दे रहे हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम के पास एक सहाबी आया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने एक जगह पे खेमा लगाया, वहां पे कब्र के असरात नहीं थे, या रसूलल्लाह जब मैंने खेमा लगाया तो वहां पे सूरह मुल्क की तिलावत शुरू हुई, सुभान अल्लाह, या रसूलल्लाह उस सूरह मुल्क की वजह से। अब सूरह मुल्क का पढ़ना और जिंदे सहाबी का जमीन के ऊपर सुनना ये उस साहिब कब्र की जिंदगी की अलामत नहीं, सुभान अल्लाह। और ऐसे नहीं कि हुजूर अलैहिस्सलाम से ये कह रहा हूं या रसूलल्लाह मैं समझे ही नहीं हूं कि क्या पढ़ा है, समझ भी नहीं, नहीं नहीं या रसूलल्लाह, सूरह मुल्क शुरू कर दी, हत्ता खत्मा, सुभान अल्लाह, यहां तक कि उसने खत्म कर दी पूरे सूरह मुल्क मैंने उनसे सुनी, सुभान अल्लाह। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरे सहाबी तुझे पता नहीं है जिसको सूरह मुल्क से मोहब्बत हो, वाह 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 वाह, और सूरह मुल्क दुनिया में हमेशगी के साथ पढ़ता हो और उनसे मोहब्बत रखता हो तो ये सूरत अजाब कब्र से निजात देने वाली, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, ये अल मानिआ अल मुंजिया मुंजीह मिन النار, ये वो सूरत है कुरान की जो मुंजिया है निजात देने वाली है, माने आए अजाब को रोकने वाली है और पढ़ने वाले को अजाब कब्र से निजात दिलाती है, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। देखो हुजूर अलैहिस्सलाम ने तो ऐसा नहीं फरमाया, मेरे सहाबा जब बिल्कुल कब्र के निशानात ही नहीं थे तो फिर वहां बंदे का क्या तसव्वुर। और सूरह मुल्क हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते भाई किसी जिन से आपने सुन लिया है, इंसान से सुना ही नहीं है। तो ये चीजें हजरत हजरात ऐसी चीजें हैं, मौत जो है मौत ये इस्लाम के अंदर और खुसूस बिल खुसूस अल्लाह के दोस्तों के लिए मौत जो है वो खत्म होने का नाम नहीं है। मौत एक घर से दूसरे घर की तरफ इंतकाल, इसलिए मुअज्जज सामेईन कराम हमारा ये अकीदा है बुजुर्गान दीन के मुताल्लिक, ये हमारा बुनियादी अकीदा है। और अल्हम्दुलिल्लाह हम जिक्र अली का जिक्र करते हैं और औलियाउल्लाह का जिक्र करते हैं इसी अकीदे के नीचे। भाई अकीदे विलायत है, अल्लाह की अता करदा ताकतें हैं। उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु अन्हा ने फरमाया, हुजूर ने सलाम ने इरशाद फरमाया, दैलमी शरीफ की हदीस है, जिक्र अली इबादत, सुभान अल्लाह। देखो ये हमारी मुहद्दिसीन की लिखी हुई किताबें हदीसों की अब कितने उम्मत में इंतशार आ गई, जिक्र अली इबादत, सुभान अल्लाह, जिक्र अली को किस अंदाज से बाहर ताबीर किया जा रहा है। आप जिक्र अली करें हमारे बाहर माहौल में, और चैलेंज से कह रहा हूँ बाहर भी नहीं अपने मोहल्लों के मस्जिदों में जाके करें, और इमाम से कह दें इमाम साहब हम हदीस दहलवी पे आज अमल करेंगे, मस्जिद में मस्जिद इबादत के लिए बनी हुई है हम इबादत करेंगे, हदीस शरीफ है दहलवी की जिक्र अली इबादत, हम मस्जिद में आज इबादत को इस अंदाज से मनाएंगे कि जिक्र अली करेंगे। फिर आप उनको देख लें वो क्या जवाब देते हैं आप, ये हमारे मामूल की चीजें बन गई हैं, और इन चीजों से और कुछ नहीं है, इन चीजों से इंतशार पैदा हुआ है। फिर कवारियत वजूद में आ गई है, हमारे संजीदा संजीदा लोग इन बहसों में पड़ गए हैं और इन चीजों को मुतनाजा बनाया जा रहा है, और किस आलिम को इस हदीस का इलम नहीं है कि ये हदीस शरीफ तिर्मिजी शरीफ के अंदर मौजूद नहीं है,
हमारे सिहाए सित्ता की जो छह किताबें हैं बुखारी मुस्लिम तिर्मिजी अबू दाऊद नसाई, ये जो हमारी छह किताबें इब्ने माजा, क्या तिर्मिजी शरीफ में ये हदीस शरीफ मौजूद नहीं है कि सहाबा इकराम ने फरमाया कि हम अपने अंदर मुनाफिक को कैसे मालूम करते हैं। सहाबा का बयान है, एक आम उलमा की बात भी नहीं कर रहा हूँ, सहाबा का बयान है और सही हदीस तिर्मिजी शरीफ का हवाला दे रहा हूँ। सहाबा इकराम फरमाते हमें अपने अंदर कैसे इलम होता था कि भाई फलाना मुनाफिक मुनाफिक है, जिक्र अली से पता चलता। तिर्मिजी शरीफ की हदीस है, चैलेंज से कह रहा हूँ, सही हदीस पाक है, सहाबा इकराम की मजलिस का वाकिया है। जब सहाबा इकराम अपने अंदर मुनाफिक की तलाश के लिए यही आला इस्तेमाल कर रहे थे कि भाई जिक्र अली को छेड़े जिसके माथे पे खुशी हो मोमिन है, और जो उसके जिक्र से खफा हो नाराज हो उस अकीदे को कुछ और कह दे वो मुनाफिक है, सहाबा इकराम का फैसला। तो ये चीजें हमारी सनत के साथ आ रही है और हुजूर अलैहिस्सलाम हर किसी के साथ मोहब्बत है। देखें हजरत काजी सनाउल्लाह पानीपति रहमतुल्लाह ताला तफसीर मजहरी इन्होंने लिखी हुई है, बहुत सूफी मुफस्सिर गुजरे हैं, अब किसी से भी आप पूछ सकते हैं भाई तफसीर मजहरी किसकी तफसीर है। तफसीर मजहरी में हजरत काजी सनाउल्लाह पानीपति रहमतुल्लाह ताला लिखते हैं, इबारत सुने, आप फरमाते हैं वकाना खुतब इरशाद कमालात विलायत अली अलैहि सलाम मा बलगा अहद मिन अल उमम सबिकत दरजत अल औलिया इल्ला बितवस्सुत रूहिही। आप फरमाते हैं कि इस उम्मत की बात नहीं कर रहा हूँ, फरमाए आप विलायत के ऐसे दर्जे पे फाइज थे। एक सुन्नी मुफस्सिर कह रहा है, तफसीर मजहरी के जो मुफस्सिर है अल्लामा काजी सनाउल्लाह पानीपति सुन्नी मुफस्सिर है, आप फरमाते हैं कि हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु विलायत के ऐसे मर्तबे पे फाइज थे कि इस उम्मत के नहीं साबका उम्मत के जितने भी औलिया गुजरे हैं उनकी विलायत उनको विलायत आपके रूह के तवस्सुल से मिली। अल्लाह हैदरी। ये हमारे आम तफासीर की बातें हैं, इनको आज जिक्र करो आम मजलसों में आम मस्जिदों में और फतवे लगते हैं, जनाब ये तो और तरफ चला गया है, ये अपनी सुन्नियत से फिर गया है। अली की मोहब्बत इबादत है, अली की जिक्र खैर इबादत है, और ये विलायत का जो सिलसिला खुसूसन चला है, साबका उमम की मैंने बात कर दी, फरमाया मा बलगा अहद मिन अल उमम सबिकते, कोई भी विलायत को नहीं पहुंचा, दरजत औलिया औलिया के दरजे को नहीं पहुंचा, इल्ला बितवस्सुल रूहिही अलैहि सलाम, आपके रूह के तवस्सुल से उन्हें विलायत मिली है। तो मुअज्जज़ सामिने कराम, ये हुजूर अलैहिस्सलाम की खुसूसी मोहब्बत का रिश्ता था हजरत अली पाक रजी अल्लाह अन्हु के साथ। हजरत ये भी तिर्मिजी शरीफ की हदीस है, अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह अन्हु हुजूर अलैहिस्सलाम के सहाबी हैं और उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु के बेटे हैं, साहबजादे हैं, सहाबी हैं, खुद भी फरमाए कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने जब हिजरत के बाद मुआखात का सिलसिला किया, भाईचारे का सिलसिला किया, अक्का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैना असहाबी फजाअ अलीयुन तदमउ अइनाहु, जब मुआखात को हुजूर अलैहिस्सलाम ने मुकम्मल किया, फलाना तेरा भाई है फलाना तेरा भाई इसके साथ घर में भी शरीक हो जाओ, वो मुआखात का सिलसिला चला हिजरत के बाद। तो हजरत अली पाक हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में आए और रो रहे थे, तदमउ अइनाहु, उनके आंखों से आंसू आ रहे थे। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया फकाले या रसूल अल्लाह, हुजूर अलैहिस्सलाम से